नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल एम क्लासेस में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के टाइपिंग टेस्ट के बारे में। इसका टाइपिंग टेस्ट कैसे लिया जाता है, इसके स्पीड कैसे काउंट किए जाते हैं, इसका स्पीड कैसे निकाला जाता है, कैसे कैंडिडेट फेल हो जाते हैं, कितना नंबर कितना स्पीड रखें तो हम पास हो जाएंगे, कैसे हम अपनी गलतियों को मिनिमाइज करेंगे। आज इन सभी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि इसका एग्ज़ाम कैसे लिया जाता है और घर पे बैठ के आप कैसे इसकी प्रैक्टिस करेंगे ताकि आप क्वालिफाई हो सकें। दोस्तों, आप भी देख रहे होंगे कि बैक टू बैक एएसआई स्टेनोग्राफर और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की वैकेंसीज आ रही है, क्योंकि हर डिपार्टमेंट में एएसआई स्टेनोग्राफर और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की डिफिशेंसी है, उसे फुल किया जाना है। चाहे वो बीएसएफ हो, चाहे एसएसबी हो, चाहे असम राइफल हो, चाहे आईटीबीपी हो, चाहे अन्य कोई बल, सभी में इसकी डिफिशेंसी है। इसलिए इसका वैकेंसी कुछ के आ रहे हैं, कुछ के फॉर्म भरे जा रहे हैं, कुछ के एग्ज़ाम नवंबर में होने वाले हैं, कुछ को एडमिट कार्ड भेजा जा रहा है इसके टाइपिंग टेस्ट और स्टेनोग्राफर टेस्ट के लिए। तो आज के इस वीडियो में मैं इन्हीं चीज़ों के बारे में बात करूंगा कि आपका स्पीड काउंट कैसे करेंगे, स्पीड काउंट करना भी सीखेंगे कि कैसे हम इसका स्पीड निकालते हैं। और यह सब कुछ हम लोग सीखेंगे बिल्कुल ठेठ और देसी अंदाज में, पेन एंड पेपर के ऊपर। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल ऑप्शन पे ऑन कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करना ना भूलिए ताकि उसे भी इसका लाभ मिल सके, क्योंकि इसके बाद मैं एएसआई स्टेनोग्राफर का एग्जाम कैसे होता है, उसका स्पीड कैसे काउंट किया जाता है, इसके बारे में वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों के लिए। तो चलते हैं पेन एंड पेपर पर। नमस्कार दोस्तों, हम लोग आ चुके हैं पेन एंड पेपर के ऊपर। दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया कि हम लोग सीखेंगे टाइपिंग टेस्ट कैसे लिया जाता है और इसको टाइपिंग निकालने का तरीका, और घर में हम लोग इसकी तैयारी या प्रैक्टिस अपने से कैसे करेंगे, घर में टाइपिंग कैसे काउंट करेंगे, अपनी स्पीड कैसे काउंट करेंगे। दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट में जब आप टाइपिंग टेस्ट देने जाइएगा, मेनली जो मैं बात कर रहा था फॉर हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का जब आप लोग टाइपिंग टेस्ट देने जाइएगा तो आपका टाइपिंग टेस्ट जो होगा किसी भी डिपार्टमेंट के हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का, चाहे वो एसएसबी हो, चाहे आईटीबीपी हो, चाहे असम राइफल हो, सीआरपीएफ हो, सीआईएसएफ या कोई अन्य बल हो, तो उसमें आपका जो टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा वह 10 मिनट का लिया जाएगा। कितने का लिया जाएगा? 10 मिनट का लिया जाएगा। ठीक है, 10 मिनट का टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। आपको एक पैराग्राफ दिया जाएगा, आपको एक डिक्टेशन दिया जाएगा पैराग्राफ। उस पैराग्राफ को देखकर आपको कंप्यूटर कीबोर्ड पर जो है आपको 10 मिनट में उसे टाइप करना है। अब 10 मिनट में अगर जब टाइप करते हैं तो अगर आपका एक्यूरेसी रेट अगर 100% है, यानी कि आप 100% वर्ड अगर आप सही टाइप करते हैं, 100% वर्ड अगर आप सही टाइप करते हैं, तो इंग्लिश वाले को 350 वर्ड टाइप करना होगा। कितना वर्ड? इंग्लिश वाले को 350 वर्ड टाइप करने होंगे। 350 वर्ड टाइप करेंगे आप तो आपका निकल के आएगा 35। 10 मिनट का होता है तो 10 से डिवाइड करेंगे तब जाके आपका निकल के आएगा 35 वर्ड पर मिनट। ठीक है, ये मैं ऐसे इन जनरल बता रहा हूँ कि आप लोगों को अपनी एक्यूरेसी कितनी रखनी है। ठीक है, अगर आप इंग्लिश के हैं तो आपको 350 वर्ड जो है वो आपको सही सही टाइप करने होंगे विदाउट एरर। अगर आप हिंदी के हैं, यानी हिंदी टेस्ट दे रहे हैं आप, तो आपको 300 वर्ड जो है वो आपको सही सही टाइप करने होंगे विदाउट एरर। तब जाके ना 300 को अगर 10 से आप 10 मिनट के टाइपिंग देके डिवाइड करेंगे तो आपका 30 वर्ड जो है पर मिनट जो है आपका स्पीड आएगा और आप हो जाएंगे पास। ठीक है, आप क्या हो जाएंगे? फिर पास हो जाएंगे। लेकिन सवाल यह उठता है कि जब हम 700-800 वर्ड टाइप करते हैं, स्पेस लेके सब कुछ लेके टाइप करते हैं, तो ये 350 वर्ड को कैसे निकाला जाता है, या 300 वर्ड को कैसे निकाला जाता है? पहले हम लोग, हाँ, ये भी तो एक प्रश्न है, 300 वर्ड को कैसे निकाला जाता है या इस स्पीड को कैसे काउंट किया जाता है। ये तो एक्यूरेसी रेट पे हो गया कि 350 वर्ड अगर आप इंग्लिश में टाइप करेंगे तो आपका 35 वर्ड निकलेगा, और हिंदी अगर निकालेंगे तो 300 वर्ड टाइप करने होंगे और आप 10 से इसको डिवाइड करेंगे तो 30 वर्ड पर मिनट आपका निकल जाएगा। ये मोटा मोटी तौर पे हुआ। लेकिन जो इसको निकालने का मेन तरीका है, देखिए दोस्तों,
किसी भी टाइपिंग के स्पीड को निकालने के लिए 3 चीज़ों का बहुत ही बड़ा जो है वो योगदान है। 3 चीज़ को आपको याद रखना है। तो टाइपिंग टेस्ट निकालने के लिए 3 चीज़ का प्रयोग किया जाता है। पहला चीज़ कि आपको कितना kdph का स्पीड मांगा है। जैसे इंग्लिश वाले को 10,500 kdph का स्पीड माना जाता है और हिंदी वाले को 9,000 kdph का जो है स्पीड मांगा जाता है। ठीक है, तो ये तो एक ही हो गया kdph, ये इंग्लिश वाले के लिए, इसे हिंदी वाले के लिए। अच्छा, दूसरा जो है ये हो गया पहला। दूसरा अगर देखें तो दूसरा जो मेन रोल होता है वह 5 की डिप्रेशन का होता है। ठीक है, 5 की डिप्रेशन का दूसरा रोल है। और तीसरा जो रोल होता है वह होता है कि टाइपिंग टेस्ट आपका कितने मिनट का है, जैसे कि इसमें 10 मिनट का है। इन्हीं तीनों के आधार पे जो है आपका स्पीड निकाला जाता है और घर पे भी आप लोग इसी के आधार पे टाइपिंग की स्पीड जो है उसे काउंट करेंगे और निकालेंगे। ठीक है, चलते हैं अब हम इन्हीं चीज़ों का हम प्रयोग करते हैं। देखिए दोस्तों, आप जानते हैं कि इंग्लिश, पहले हम इंग्लिश वाले के लिए बात कर लेते हैं। अगर आप इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट देने जा रहे हैं तो आप जानते हैं कि आपकी मिनिमम स्पीड कितनी होनी चाहिए, 35 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। ठीक है, 35 वर्ड पर मिनट होना चाहिए। किस पे? आपका कंप्यूटर पे टेस्ट लिखा, यानी ऑन कंप्यूटर, यानी कंप्यूटर कीबोर्ड पे आपका होना चाहिए। इसलिए आपको घर पे भी प्रैक्टिस करना है। किस पे? कंप्यूटर कीबोर्ड पे प्रैक्टिस करना है, ना कि टाइपिंग मशीन पे प्रैक्टिस करना। ठीक है, अच्छा, ये हो गया 35 वर्ड पर मिनट। 35 वर्ड पर मिनट के लिए जो नोटिफिकेशन में दिया जाता है, किसी भी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के नोटिफिकेशन में जो दिया जाता है उसमें दिया जाता है कि 10,500 kdph की जो है स्पीड होनी चाहिए। kdph क्या है, पहले kdph को हम लोग जान लेते हैं। kdph में k का अर्थ है की, d का अर्थ है डिप्रेशन और p का अर्थ है पर और h का अर्थ है आवर, यानी की डिप्रेशन पर आवर। 10,500 की डिप्रेशन पर आवर जो है आपका इंग्लिश का टाइपिंग होना चाहिए। अब की डिप्रेशन पर आवर है क्या, यानी कि आपको 1 घंटे में 10,500, 1 घंटे यानी 60 मिनट में आपको 10,500 की डिप्रेशन करना, यानी की को हो के निकलना है। आपकी जो उंगली है टाइपिंग, जब आप टाइपिंग करेंगे तो आपके जो कीज हैं, माने आपका हाथ जो है वो 10,500 कीज को प्रेस करके निकलेगा, टाइप करके निकलेगा, यानी इतने लेटर हो जाएंगे। ठीक है, इंक्लूडिंग स्पेस। ठीक है, तो 10,500 kdph के स्पीड से आपको जो है टाइप करना पड़ेगा। क्लियर है? अब 10,500 kdph दिया तो अब हम इसे स्पीड में काउंट करेंगे। ठीक है, 10,500 से कैसे हम 350 जो हमने यहाँ आगे पढ़ा कि 350 वर्ड हमको सही चाहिए, तो उसे कैसे काउंट करते हैं। देखिए यहाँ पे दोस्तों कहा गया है कि 60 मिनट में, यानी कि 60 मिनट में, इंग्लिश के लिए हम बात कर रहे हैं, 60 मिनट में 10,500 की डिप्रेशन होना चाहिए। ठीक है, यानी इतने कीज को आपको टाइप करना है, इतने लेटर को आपको टाइप करना है, इंक्लूडिंग स्पेस को। ठीक है, इससे पहले हम लोग जान लेते हैं चीज़ों को। दोस्तों हम लोग जानते इन चीज़ों को आप लोग याद रखिएगा घर पे भी। देखिए जब आप टाइप करेंगे ना, जब की डिप्रेस करेंगे तो कुछ की को काउंट किए जाते हैं, कुछ की को नहीं काउंट किए जाते हैं। जैसे यहाँ पे हम देखते हैं स्पेस, जो आपका स्पेस बटन होता है उसे काउंट किया जाता है। ठीक है, उसे स्पेस बटन को काउंट किया जाता है, लेकिन 3-4 बटन है जिसे काउंट नहीं किया जाता। जैसे शिफ्ट बटन को काउंट नहीं किया जाता। अगर आप शिफ्ट बटन का यूज एक बार भी किए हैं इन 10,500 kdph में, तो आपके काउंट नहीं किए जाएंगे इस शिफ्ट को। उसके बाद होता है कैप्स बटन, कैप्स लॉक के नाम से इसे जानते हैं, इसे भी जो है काउंट नहीं किया जाता। ठीक है, कैप्स बटन को काउंट नहीं किया जाता। अल्ट बटन को भी क्या होता है, काउंट नहीं किया जाता। बैक स्पेस इसे भी काउंट नहीं किया जाता, यानी कि शिफ्ट को छोड़कर बाकी जो कीज होते हैं, जो एडिशनल कीज होते हैं, उसे काउंट नहीं किए जाते हैं। यानी शिफ्ट को नहीं काउंट किया जाएगा, कैप स्पेस को काउंट नहीं किया जाएगा, अल्ट को नहीं काउंट किया जाएगा और बैक स्पेस को काउंट नहीं किया जाएगा। इन चीज़ों को आप याद रखेंगे, सिर्फ स्पेस को काउंट किया जाता है। ठीक है, अब हम चलते हैं इधर
कि 60 मिनट यानी 1 घंटे में 60 मिनट में कहा कि 10,500 हमारा की डिप्रेशन होना चाहिए। तो हम 1 मिनट का निकाल लेते हैं। 1 मिनट का जब हम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, 10,500 डिवाइडेड बाई 60, तब ना 1 मिनट का निकलेगा। अब हम इसे अगर डिवाइड करेंगे तो देखिए 6 एकम 6, 4 गया, 7 6 42 और 6 5 30, यानी क्या हो गया, 1 मिनट में 175 1 मिनट में 175 केडी का आपका स्पीड होना चाहिए। ठीक है, 1 मिनट में कितना होना चाहिए, 175 केडी का स्पीड होना चाहिए। 60 मिनट में 10,500 केडी का स्पीड होना चाहिए और 1 मिनट में जो है आपका वो 175 केडी का होना चाहिए। जब 1 मिनट में 1075 केडी का स्पीड होगा तो 10 मिनट का हम निकाल लेते हैं, क्योंकि 10 मिनट की टाइपिंग देनी है हमें। तो 10 मिनट में क्या हो जाएगा जो है, इसे हम 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे। 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा 1750 केडी। यानी कि आपने क्या सीखा कि 10 मिनट में आपको 1750 केडी का जो है आपका स्पीड होना चाहिए। ठीक है, 10,005। चलिए आगे चलते हैं। अब हमने देख लिया कि 10 मिनट में हमने क्या सीखा, हमने सीखा कि 10 मिनट में हमने सीखा कि 10 मिनट में 1750 जो हमारा केडी का स्पीड होना चाहिए। ठीक है ना, लेकिन हम जानते हैं कि यानी 1750 की का आप डिप्रेस करेंगे यानी 1750 की होके निकलेंगे, लेकिन हम जानते हैं कि 5 की डिप्रेशन बराबर 1 वर्ड जो है होता है। 5 की डिप्रेशन बराबर 1 वर्ड होता है, इसे याद रखेंगे। जैसे कि हमने इससे पहले हम लोग पढ़े कि 5 की डिप्रेशन बराबर 5 की डिप्रेशन। अब हम ये भी जानेंगे, सीखेंगे कि 5 की डिप्रेशन क्या होता है, जो हम बार बार कह रहे हैं 5 की डिप्रेशन। तो हमें इससे को क्या करना पड़ेगा, 5 से जो है इसे डिवाइड करना पड़ेगा। किससे, 5 से डिवाइड करना पड़ेगा। ये भी केडी है, ये भी केडी है, यानी 1750 केडी को 5 से डिवाइड करेंगे, क्योंकि 5 डी के तब ना वर्ड निकलेगा। इतना वर्ड बराबर 1 वर्ड, तो डिवाइड करेंगे तो हमारा निकल जाएगा। तो हम देखें 5 3 15, 5 5 25 0, यानी कि हमारा 350 वर्ड निकल के आया। कितना, 350 वर्ड निकल के आया। तो ये 350 वर्ड, इसी के बारे में मैं बात कर रहा था कि 350 वर्ड जो है आपको मिनिमम एक्यूरेसी के साथ जो है आपको टाइप करने होंगे। तो ये 350 वर्ड हो गया। अब 350 वर्ड जो है को हम क्या करेंगे, स्पीड में काउंट करेंगे। 10 मिनट के अब स्पीड होते हैं, क्या होते हैं 10 मिनट का। तो 10 मिनट में जब आप ई करेंगे तो इसका स्पीड काउंट निकालेंगे। तो इतना बटा 10 करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा 35 वर्ड पर मिनट। 35 वर्ड पर मिनट निकल के आ गया, तो हम हो जाएंगे क्या, पास। तो ऐसे ही स्पीड आप घर पे भी काउंट करेंगे, ऐसे भी स्पीड आपका एग्जाम में भी काउंट होता है। तो निकल के आ गया ना 35 वर्ड पर मिनट जो है आपका। ठीक है, अगर नहीं समझ में आया होगा तो इसको एक बार रिप्ले करके देख लेंगे आप बैक पे जाके। ठीक है, हम लोग हिंदी में भी समझ लेंगे इसका आगे क्या होगा। अच्छा, अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि एग्जाम में घटाया गया, यानी यहाँ पे आप देखें दोस्तों कि 350 वर्ड जो है हमने सही सही टाइप की। ठीक है, तो हमारा 35 वर्ड जो है पर मिनट की स्पीड निकली। लेकिन अगर आपके इन 350 वर्ड में 10 वर्ड गलत हो जाए तो क्या होगा, 10 वर्ड अगर गलत हो जाए तो आपको 10 वर्ड यहाँ पे घटा दिया जाएगा। तो अब हमारे बचे कितने, 340 जो है वो आपके वर्ड बचे। अब 340 का फिर स्पीड निकाला जाएगा। 340 का स्पीड निकालने के लिए इसी 10 से डिवाइड करेंगे हम, तो हमारा क्या निकल जाएगा, 34 वर्ड पर मिनट। तो हम हो गए फेल। ठीक है, तो ऐसे ही फेल फास्ट की जो है ऐसे, हाँ ऐसे ही, तो 350 वर्ड यही 34 वर्ड पर मिनट, तो हम क्या हो गए, फेल। तो दोस्तों ये तो एक तरीका हुआ किसका, इंग्लिश का निकालने का। ठीक है, इंग्लिश का निकालने का यह एक तरीका हुआ कि इंग्लिश की स्पीड हम कैसे निकालेंगे। सेम प्रोसीजर है हिंदी का भी, आप हिंदी का भी ऐसे निकाल सकते हैं। लेकिन चलिए हम लोग निकाल के देखते हैं ताकि आप लोगों को दोबारा रिमाइंड हो जाए कि हम कैसे निकालते हैं। ठीक है, इससे पहले हम जान लेंगे 5 की डिप्रेशन है क्या। देखिए 5
की डिप्रेशन जो होता है इज इक्वल टू 1 वर्ड होता है। क्या होता है? यानी कि 5 कीज आप दबाएंगे, 5 की दबाएंगे तो आपका एक वर्ड काउंट किया जाएगा। ठीक है, लेकिन इसमें स्पेस काउंट होंगे, सिर्फ क्या होंगे? स्पेस को काउंट किया जाएगा इस पे। आगे हम लोग देखेंगे कि कैसे काउंट करते हैं स्पेस को भी। 5 की डिप्रेशन बराबर एक वर्ड होता है, तो इसका जो है बहुत अहम रोल होता है स्पीड निकालने में। बाकी जो हमने बताया कि शिफ्ट, कैप्स लॉक, अल्ट और बैक स्पेस का काउंट नहीं होता, सिर्फ स्पेस का काउंट होता है। पहले इसको हम लोग जान लेते हैं कि 5 की डिप्रेशन को हम कैसे काउंट करते हैं एक वर्ड में। दोस्तों एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम। एग्जाम्पल में देख लीजिए कि एक है अशोक, ASHOK। अशोक एक सिंपल सा ले लेते हैं, अशोक इज अ बॉय। अशोक एक लड़का है। इसे आपने टाइप किया, ठीक है, एक सेंटेंस आपने टाइप किया, अशोक एक लड़का। अब इसको जो है 5 की डिप्रेशन के हिसाब से वर्ड में काउंट करना है, तो कैसे वर्ड करेंगे? आप लोग ऐसे सीधा सिंपल टाइप कर लेंगे, अशोक एक वर्ड, इज एक वर्ड, ए एक वर्ड और बॉय एक वर्ड, तो हमारा हो गया 4 वर्ड। लेकिन ऐसा काउंट नहीं किया जाता, ऐसे काउंट नहीं किया जाता। हम पहले काउंट करेंगे इस लेटर के हिसाब से। देखिए अशोक में ए एक लेटर, एस दूसरा लेटर, एच तीसरा लेटर, ओ चौथा लेटर और जो है के पांचवा लेटर। ठीक है, इन पांचवा लेटर, इन यानी 5 लेटर जब हम किए, 1 2 3 4 1 5, तो हमारा क्या हो गया? 5 की डिप्रेशन हो गया। अब ये 5 की डिप्रेशन को ही हम क्या कहते हैं? एक वर्ड कहते हैं। तो हमारे यहाँ निकल के आया एक वर्ड। ठीक है, समझ में आ गया? एक वर्ड। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए अशोक और इज के बीच में एक स्पेस है। क्या है? एक स्पेस है यहाँ पे। तो स्पेस को हम काउंट करें, जैसे कि हमने यहाँ पे पढ़ा कि स्पेस को काउंट किया जाता है, तो स्पेस को एक काउंट करेंगे। एक आई दूसरा की, इज तीसरा की, ठीक है, तीसरा की हो गया। और यहाँ पे क्या है? स्पेस है, तो स्पेस को फिर से काउंट करेंगे, चौथा, फिर ए क्या हो गया? पांचवा। ठीक है, तो आपने देखा कि अशोक और इसके बाद फिर हमारा क्या निकल गया? 5 जो है की डिप्रेशन निकल गया। तो यहाँ से भी एक वर्ड काउंट करेंगे। क्या करेंगे? एक वर्ड हो गया। अब आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ तक हो गया था ए तक। अब यहाँ पे स्पेस है, स्पेस को फिर हम क्या करेंगे? एक पहला की काउंट करेंगे, बी को जो है दूसरा, ओ को तीसरा और वाई को चौथा। ठीक है, अब इसके बाद क्या होगा? हो सकता कोई वो लेटर अगर टाइप करेंगे तो स्पेस तो इसके बाद भी आएगा, तो इसको स्पेस को भी काउंट कर लेते हैं हम। यहाँ हो गया 5वां। ठीक है, तो ये हमारा निकल गया एक वर्ड। तो आपने देखा कि हम कैसे वर्ड को क्या कहता है, लेटर को कैसे टाइप किए और कैसे हमने 3 वर्ड को, पहला एक वर्ड, 2 वर्ड और 3 वर्ड हमारा निकल के आया। तो इसी प्रकार से जो की डिप्रेशन जो है काउंट किया जाता है। लेकिन अब यहाँ पे 3 जो है, अब हम ऐसे भी निकालेंगे मैथमेटिकल फॉर्म में, तो अब भी हमको पता चलेगा कि 5 की डिप्रेशन यहाँ पे हो रहा है। कैसे? देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 और 1 15, टोटल कितने? 15 की डिप्रेस आपने किए हैं। ठीक है, 15 KD आपका यहाँ पे किया है, आपने की डिप्रेशन किया है, तो 15 KD। ठीक है, और हम जानते हैं कि 5 की डिप्रेशन बराबर एक वर्ड होता है। तो इसको डिवाइड करेंगे तो हमारा 3 वर्ड निकल नहीं जाएगा? 3 वर्ड हमारा निकल गया। ठीक है, तो ये है क्या? 5 की डिप्रेशन। ठीक है, चलिए अब इसे हम हिंदी में यूज करके, हिंदी वाले में यूज करके हम फिर से सीख लेते हैं कि आखिर उसको हम लोग रिवाइज भी कर लेंगे। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे हम देखिए हिंदी के लिए हम मैनली चलते हैं। ये हिंदी वालों के लिए देखिए सेम प्रोसीजर है हिंदी और इंग्लिश के लिए। हिंदी के लिए भी आप लोग देख लीजिए ताकि आपको इंग्लिश जो है वो रिमाइंड हो जाएगा। अब हिंदी में क्या है, आप जानते हैं कि मिनिमम स्पीड जो है आपको क्वालिफाई के लिए 30 वर्ड पर मिनट जो है आपका चाहिए। किस पे? कंप्यूटर पे। ठीक है, किस पे चाहिए? कंप्यूटर पे। तो आप लोग कंप्यूटर पे ही प्रैक्टिस करेंगे। मैं बार बार कहता हूँ कंप्यूटर पे ही प्रैक्टिस करना, कंप्यूटर कीबोर्ड पे ही प्रैक्टिस करना। अच्छा, आप हिंदी के लिए अगर हम देख ले तो हिंदी में जो नोटिफिकेशन में दिया रहता है कि 9000 KD
pH का स्पीड होना चाहिए। 9000 kdph मतलब वही की डिप्रेशन पर आवर पर 5 की डिप्रेशन पर आवर्स जो है आपके हिंदी में दिए होते हैं, उसमें 10,500 इंग्लिश में, इसमें क्या होते हैं 9000 वर्ड्स होते हैं। तो ये क्या है पर आवर है, यानी 1 घंटे में, यानी कि 60 मिनट में है। तो 60 मिनट में हमें बताया कि 9000 kdph, तो 1 मिनट का हम निकाल लेंगे मैथमेटिकल फॉर्म में, 9000 बटा 60। इसको अगर हम डिवाइड करेंगे तो देखिए कितना होता है, 0 0 खत्म, 6 एकम 6, 3 6 5 6 30, 0। यानी कि 1 मिनट में आपका 150 kd का स्पीड होना चाहिए। ये तो हम मिनट में निकाल लिए, क्योंकि 60 मिनट में हमको इतना kdph का स्पीड होना चाहिए और 1 मिनट में कितना होना चाहिए 150 kdph का kdpm हो जाएगा ना, पर मिनट का स्पीड होना चाहिए। ठीक है, ठीक है, तो इतना का होना चाहिए। 1 मिनट में 150 यानी की आपको डिप्रेस करना है, आपको प्रेस करना है, यानी कि लेटर को खींचना है इंक्लूडिंग स्पेस में। बार बार बोल रहा हूँ कि स्पेस को भी काउंट कीजिएगा। ठीक है, हो गया इतना। अब हम जानते हैं कि यह जो है हमारा टेस्ट 1 मिनट का निकला, लेकिन हम तुम्हें तो टेस्ट तो 10 मिनट का देना है। तो 10 मिनट का देना है तो इसको 10 से हम क्या करेंगे गुना कर देंगे, तो हमारा निकल गया 1500। यानी 10 मिनट में हमको 1500 kd का जो है की डिप्रेशन हमको होना चाहिए 1500 10 मिनट में। ठीक है, अच्छा, अब हम जानते हैं कि हमने पढ़ा इससे पहले जैसा कि 5 की डिप्रेशन बराबर 1 वर्ड होता है। अब हमको 1500 की निकल गया जिसे हमको 10 मिनट में टाइप करना है। तो इसको अगर हम 5 से डिवाइड कर देंगे, नहीं 5 की डिफ्रेशन से अगर इसको डिवाइड कर देंगे तो क्या हमारा वर्ड नहीं निकल जाएगा? 5 की से अगर डिवाइड कर देंगे तो पी निकल जाएगा, क्योंकि हमको 1500 जो है हमको की डिप्रेस करना है और 5 की डिफ्रेशन बराबर 1 वर्ड होता है। तो इसको काट देंगे, इसको काट देंगे तो हमारा क्या निकल जाएगा 300 वर्ड निकल जाएगा। इससे पहले हमने देखा था, बोला इससे पहले ही हम आपको बताए थे कि 300 वर्ड जो है मिनिमम आपका एक्यूरेसी अगर 100% है तो आपको 300 वर्ड मिनिमम आपको टाइप करने, तो आप क्वालिफाई कर जाइएगा। अब 300 वर्ड आपने जो है निकाल लिया इस स्पीड के हिसाब से, इसके हिसाब से। अब इसे हम वर्ड में क्या करेंगे टाइप, इसके स्पीड इसका निकालेंगे। तो 300 वर्ड जो है आपने टाइप किया कितने मिनट में, 10 मिनट में। तो 10 से इसको डिवाइड कर दीजिए, 10 से जब आप इसको डिवाइड कर दिए तो निकल के आ गया 30 वर्ड पर तो 30 वर्ड क्या हो गया वो पर मिनट निकल गया। तो 30 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपको टाइप करना है, तब आप क्या होंगे पास, यानी क्वालिफाई कर गए मिनिमम। लेकिन अगर उसी तरह प्रकार जिस तरह से हमने कहा कि अगर 300 वर्ड आपने टाइप किया लेकिन अगर आपकी एक्यूरेसी 100% नहीं है तो 300 अगर 10 वर्ड भी गलत कर दिया आपने तो 10 वर्ड क्या करेंगे 300 वर्ड में घटा दिए जाएंगे, तो बचेंगे कितने 290 हो गए। अब 290 वर्ड को क्या करेंगे, इसी 10 मिनट का में आपने 290 वर्ड टाइप किया तो इससे डिवाइड कर दिया जाएगा। तो क्या हो जाएगा आपका 29 वर्ड पर मिनट आपका निकल के आया, तो आप क्या हो गए फेल। तो दोस्तों इसी तरीके से जो है आपका एग्जाम में भी इसे जो है काउंट किया जाता है, आपके एग्जाम में भी, तभी जाके आपका रिजल्ट दिया जाता है कि आप पास हैं या फेल हैं। दोस्तों ये जो तरीका है ये पूरा मैंने इसीलिए देसी अंदाज में आप लोगों को पेन पेपर में बताने की कोशिश की है। आप इस वीडियो को अगर आप ये जितने हमने इस फॉर्मूलों को निकालने का तरीका बताया अगर 1 से 2 बार आप देख लेंगे तो आपको बिल्कुल ही समझ में आ जाएगा। ठीक है, इतना भी हार्ड नहीं है। अब मैं बात कर रहा था कि आप इसे क्या करेंगे। देखिए मैं आप लोगों को बता दूं कि टाइपिंग टेस्ट में 95% जो है एक्यूरेसी चाहिए, किसके लिए, आपका जनरल के लिए 95% चाहिए जनरल ओबीसी के लिए, और SC ST के लिए 93% एक्यूरेसी चाहिए आपका। ठीक है,
इसका मतलब ये होता है कि 5% वर्ड जो है आपको ग्रेस दिया जाता है कि अगर आप 5% वर्ड अगर गलत किए हैं तब भी आपको क्वालिफाई मार्क दिया जाएगा। ST/SC का 97 यानी 7% मार्क जो है आपको छूट दिया जाता है 7% का, कि अगर आप गलती किए हैं तो आपको छूट देगा। लेकिन अगर 7 से अधिक किए हैं तो फिर आपका काउंट कर लिया जाएगा, यानी 5% से अधिक अगर आपने गलती की है जनरल OBC वाले तो उसे भी काउंट कर लिए जाएंगे। ठीक है, तो आपकी एक्यूरेसी क्या होना चाहिए, जनरल OBC के लिए कम से कम जो है 95% होना चाहिए, SC/ST के लिए क्या होना चाहिए 93% होना चाहिए। लेकिन मैं कहूँगा कि आप जो है अपनी एक्यूरेसी 100% जो है बना के रखें। ठीक है, अब बात करते हैं कि घर पे आप कैसे प्रैक्टिस करेंगे, कैसे तैयारी करेंगे। दोस्तों, आप पहली बात तो है कि आप कंप्यूटर पे ही प्रैक्टिस करेंगे और कंप्यूटर कीबोर्ड का ही यूज करेंगे। ठीक है, क्योंकि आपको कंप्यूटर कीबोर्ड पे ही टेस्ट लिया जाएगा। आप जब टेस्ट देने के लिए जाएंगे तो आप एक कीवर्ड जिस पे आप प्रैक्टिस करते हैं उसे साथ में लेके जाएं। देखिए, ऐसे तो दिया नहीं जाता आपको अपना कीबोर्ड लगाने का के लिए परमिशन नहीं दिया जाता, लेकिन अगर आप हो सकता है कि आपको चांस मिल जाए, अगर आप रिक्वेस्ट करें या फिर ऐसा कोई अच्छा अधिकारी हो जो आपको अपना की जो है कीबोर्ड लगाने के लिए दे दे तो वो आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि घर पे जिस की हम प्रेस करते हैं, जिस पे करते हैं उस पर हमें हमारी आदत बन जाती है उसमें टाइपिंग करते करते। तो घर पे आप जो है टाइपिंग जो करेंगे, कम से कम आप इंग्लिश वाले कम से कम 45 अपनी स्पीड रखेंगे, 45 वर्ड पर मिनट की स्पीड की तैयारी करेंगे। ठीक है, करके तैयारी करके रखेंगे। जब आपकी लेकिन आप पहले क्या करेंगे, पहले आप स्पीड जो है अपना बढ़ाएं। आपका स्पीड पहले काउंट करें कि आपकी स्पीड कितनी है। पहले आप रॉन्ग या फिर मिस्टेक ना देखें कि कहाँ मिस्टेक हो रहा है। आपका स्पीड लेके जाइए, आप जो है 45 तक लेके जाइए। ठीक है, स्पीड तक 45 तक लेने के बाद जो है इंग्लिश वाले और हिंदी वाले जो है कम से कम 40 तक, हाँ हिंदी वाले जो है कम से कम, हिंदी वाले कम से कम आपका 38 या 40 तक आप जो है स्पीड लेके जाएं। ठीक है, ये स्पीड की मैं बात कर रहा हूँ। ठीक है, आप लोग स्पीड जो है हिंदी वाले 38 से 40 तक लेके जाए, इंग्लिश वाले 45 तक लेके जाए। एक्यूरेसी अभी देखने की जरूरत नहीं है, पहले स्पीड को इतना तक बढ़ा लें। अब आइए रिवर्स में। रिवर्स में आके जो है अब आप जो है जब आप देख लिए कि आपकी एक्यूरेसी आपकी इतनी हो, सॉरी स्पीड आपकी इतनी हो गई, तब जाके आप एक्यूरेसी पे ध्यान देंगे। उसके बाद क्या करेंगे, आप एक्यूरेसी पे ध्यान देंगे कि आपकी एक्यूरेसी कितनी है। ठीक है, एक्यूरेसी कितनी है। अब एक्यूरेसी को जो है आप करेक्ट करना शुरू करेंगे। आप एक्यूरेसी को बनाना स्टार्ट करेंगे कि आपका वर्ड गलत ना हो, जो भी दिए हैं साइज, चाहे कैपिटल, कैप्शंस, फुल स्टॉप, लेटर्स, @ बाकी स्पेशल कैरेक्टर जो भी आपके पैराग्राफ में हो सबको आप टाइप करके देख लीजिए। ठीक है, तो आप जो है पहले इतना का स्पीड बढ़ाएंगे, उसके बाद जो है आप अपना एक्यूरेसी पे दोबारा रिवर्स आके एक्यूरेसी पे ध्यान देंगे। इससे क्या फ़ायदा होगा, अगर आपकी स्पीड गिरेगी भी तो आप कहीं ना कहीं 40 या इंग्लिश वाले कहीं ना, अगर मान लीजिए एग्जाम देने जाएंगे तो एग्जाम में क्या होती है, नर्वसनेस होती है। नर्वसनेस के कारण जो है वह आपका स्पीड गिर के कितना भी आएगा तो इंग्लिश वाले का, ठीक है, इंग्लिश वाले का 38 से तो 40 वर्ड पर मिनट आ ही जाएगा, और हिंदी वाले का कितना भी होगा तो मान लीजिए कि 33 से 35 के बीच जो है पर मिनट जो है आ जाएगा। अगर आप यह एक्यूरेसी बना के रखते हैं तो आपका इतना तक, अगर आप थोड़ा डिप्रेशन में आ गए, एग्जाम का फियर जो है वो होता है हर किसी के अंदर में, तो उस पर आ गए तो आपका यहाँ तक आप फेल नहीं होंगे। ठीक है, तो आप घर पे इतनी स्पीड की तैयारी करेंगे। ठीक है, देखिए दोस्तों, आप घर पे तैयारी कीजिए। एक सॉफ्टवेयर आता है, ठीक है, टाइपिंग मास्टर, एक सॉफ्टवेयर आता है टाइपिंग मास्टर, आप उस पर भी टाइपिंग टेस्ट कर सकते हैं। अदरवाइज एक टाइपिंग की बुक ले लें, आप टाइपिंग की बुक ले लें, मैं कहूँगा टाइपिंग की बुक ले लें, क्योंकि वहाँ पे आपको टाइपिंग वाली जो है वो क्या करेंगे, आपको एक पेज देंगे जिसमें आपके पैराग्राफ लिखे होंगे। तो आपको लेफ्ट देख के फिर आपको लेफ्ट में देख कर फिर आपको क्या करने हैं, टाइपिंग करने हैं। लेफ्ट या राइट जिस साइड में आप रखेंगे उसको देख कर टाइपिंग करें। तो आप उसी आदत को बनाए रखें जैसा आप टेस्ट देंगे। तो आप मेरा सजेशन रहेगा, कई लोग टाइपिंग मास्टर पे टाइपिंग करते हैं, टाइपिंग मास्टर पे ना करके कुछ दिन कर लीजिए, कुछ लेसन्स कर लीजिए, उसके बाद जो है आप बुक पे आ जाएं। ठीक है, टाइपिंग वाले बुक पे आ जाएं। बुक पे आने के बाद जो है आप उस बुक से टाइपिंग करें, एक तरफ देखें और दूसरी तरफ देख के टाइपिंग करें। तो मुझे जो लगता है कि फिर आपका जो है आपकी आदत में शामिल हो जाएगी, आप 10 मिनट का टेस्ट
अच्छे तरह से दे सकेंगे। देखिए एक बार में जो है आप जो है कई सेट्स का जो है ये मत कीजिए। आप 2 से 3 सेट जो है पैराग्राफ का आप टाइपिंग कर लीजिए, फिर उठ जाइए, ठीक है। दिन में 3 बार कीजिए, लेकिन एक बार में आप 5-6 घंटा या फिर 2 घंटा 3 घंटा मत बैठिए। 1 घंटा टाइप कर लिए या 1 घंटा टाइप कर लिए, या आधे घंटे का भी टाइपिंग का स्पीड अगर आप बना के रखते हैं 30 मिनट, क्योंकि 10 मिनट ही ना वहाँ बैठना है आपको, और आप दिन में 3 से 4 बार टाइप करते हैं अलग अलग टाइमिंग में, तो आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा। एक बार में अगर टाइपिंग करेंगे तो आपको क्या होगा, मिस्टेक ज़्यादा होगा, गलती ज़्यादा होगी, ठीक है। तो घर पे आप बैठ के टाइपिंग करेंगे और ही करेंगे। अभी से ही आप लोग शुरू कर दीजिए, क्योंकि एग्ज़ाम कब हो जाएगी, कब शॉर्ट नोटिस में कब किसको बुला लिया जाएगा, तो काफ़ी सारी दिक्कतें आती है। तो मुझे उम्मीद है कि ये सारी जानकारी आप लोगों को अच्छा लगा होगा। आप लोग स्पीड निकालना सीख गए होंगे, कैसे स्पीड वहाँ पे निकाला जाता है ये भी सीख गए होंगे, कैसे पास फेल किया जाता है ये भी सीख गए होंगे, और आप लोगों को जो है यह आगे भी मदद करेगा। मैं ऐसे ही अपडेट्स आप लोगों के लिए लेकर आता रहूँगा। इसके बाद मैं ASI स्टेनोग्राफर का टेस्ट जो होता है, टाइप स्टेनोग्राफर की जो टेस्ट होती है, कैसे उसका स्पीड काउंट होता है, उसका कैसे क्या होता है, उसे भी लेकर आऊँगा। तो वीडियो को जो है आप मेरे चैनल पे बने रहें। मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से अलग अलग नया अपडेट्स देता रहूँगा, और सब्सक्राइब कर लेने से यह फ़ायदा है कि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि मैंने कौन सा वीडियो अपलोड किया है आप लोगों के बेनिफिट्स के लिए। अगर आप लोग कोई और वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में आप हमें लिखिए कि आप लोगों को किस सब्जेक्ट पे या फिर किस टॉपिक पे आप लोगों को वीडियो चाहिए। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।